यार खिलौने तो हम सभी लोगों को पसंद है, लेकिन वहीं पर अगर खिलौना BMW कार हो तो यकीनन मजा आ जाएगा। तो गाइस यार आज की इस वीडियो के अंदर हमारे पास है ऑफिशियली BMW की तरफ से लाइसेंस्ड टॉय कार। प्लीज यार इस वीडियो को लाइक करना, और जिन लोगों ने पहले से सब्सक्राइब कर रखा है उनको दिल से सलाम, और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आपको बताता हूँ कि इस गाड़ी के फंक्शंस क्या क्या है, कैसे ये चलती है और किस तरीके से ये काम करती है। और साथ ही साथ ये जो गाड़ी है ये मैनुअल भी चलती है, और साथ ही साथ इसे अपन रिमोटली भी चला सकते हैं।